सो हेलो वेलकम गाइस, माई सेल्फ आयुष सोमराज। इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे कमाल के टूल बताऊंगा ना जो आपकी टाइपिंग स्पीड को बहुत ज्यादा बढ़ा देगा, आपकी प्रोडक्टिविटी को बहुत ज्यादा इंक्रीज कर देगा। और मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है कि टाइपिंग कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब ऐसे ऐसे अपन जल्दी जल्दी टाइप करते हैं तो कितना बढ़िया भी लगता है और हमारी कितनी जल्दी जल्दी काम भी हो जाता है। पहले मैंने सोचा था इस वीडियो में मैं आपको डायरेक्टली दो चीजें बता दूं और बस अपना काम करूं और जाऊं, वीडियो बंद करूं। लेकिन फिर मैंने सोचा कि इसको थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाते हैं और आपके लिए और ज्यादा फायदेमंद बनाते हैं और मेरे लिए भी थोड़ा ज्यादा और ज्यादा फन में बनाते हैं। तो इसलिए मैं इस टूल को 7 दिन तक यूज करूंगा हर रोज और आपको 7 दिन की रिपोर्ट भी दूंगा और 7 दिन बाद मेरा क्या रिजल्ट आता है वो भी मैं आपको शो करूंगा। तो आज 13 जनवरी है, तो मैं इस वीडियो को लगभग 19 तारीख को अपलोड कर दूंगा 7 दिन बाद। और मैं हर दिन का आपके सामने स्कोर बताऊंगा कि मेरा क्या स्कोर है। स्कोर मतलब कि 1 मिनट में मैं कितने वर्ड लिख रहा हूं और कितने सही वर्ड लिख रहा हूं। तो वो चीज अपन पहले दिन पे स्टार्ट करते हैं। तो आज पहला दिन है तो पहला टेस्ट देता हूं। जब मैंने बिल्कुल इसे यूज नहीं किया तो आज यूज कर रहा हूं, देखता हूं कि अभी क्या रिजल्ट आता है और आज से 7 दिन बाद 6 दिन बाद क्या रिजल्ट आएगा। सो गाइस विश मी गुड लक। मैं आज पहला दिन है तो मैं यूज कर रहा हूं इसे एंड देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। आई होप आपको मेरा ये लैपटॉप क्लियरली दिख रहा होगा। मैं इसकी ब्राइटनेस ऑन कर देता हूँ और इसमें आप डायरेक्टली गूगल पे सर्च करोगे 10fastfingers.com तो आपके सामने ऐसा कुछ आ जाएगा। आप आराम से अपना साइन इन वगैरह करो और मैं टेस्ट लेता हूँ अपना टॉप 200 वर्ड वाला। तो हम देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। तो चलो हम लोग शुरुआत करते हैं। 1 मिनट का मेरे पास टाइम है और देखते हैं कि कितने अपन सही करते हैं कितने गलत करते हैं। देखो पहला दिन है तो पता नहीं सही होगा नहीं होगा, बस देखते हैं। चलो रेडी। सो ये मेरा रिजल्ट रहा। सो आपने रिजल्ट देखा होगा 42 वर्ड्स पर मिनट। तो मतलब 1 मिनट में मैं 42 वर्ड लिख पाया और मेरी एक्यूरेसी 99% है। एक भी गलत वर्ड मैंने नहीं किया। थोड़ा सा देखो कम है, मुझे भी पता है, बट यही तो चैलेंज है। एक हफ्ते में मैं इसे 80 वर्ड पर मिनट पे लेके जाऊंगा, डबल। तो वही चीज तो देखनी है। मैं हर रोज इसे लगभग आधे घंटे या 10-20 मिनट 15 मिनट जितना मेरे पास टाइम रहेगा उतना यूज करूंगा। और हर दिन अपन मिलते हैं। आज डे 1 है, कल अपन डे 2 का मैं दिखाता हूँ कल क्या रिजल्ट है। सो हेलो गाइस, डे 2 में आपका स्वागत है। और यार पहला दिन मैंने जब प्रैक्टिस की ना यार, उसके बाद ऐसा लगा उंगलियों में जादू आ गया, इतना तद करके होने लगा। लेकिन अब ना टेस्ट की बारी है, क्योंकि टेस्ट नहीं देंगे तो पता कैसे चलेगा। ठीक है, मैं टेस्ट देता हूँ और फिर मैं आपको रिजल्ट बताता हूँ क्या रिजल्ट आया। बहुत सही स्किल है जिसमें अपन यहाँ सीख सकते हैं कि कैसे एकदम तेज लिखते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि एक हफ्ते में बहुत कुछ मैं बदल जाऊंगा सच में, क्योंकि एक दिन में अगर इतना फर्क आ सकता है तो एक हफ्ते में 7 दिन में तो कमाल कर दूंगा। तो 48 वर्ड्स पर मिनट। तो यार देखो मैं बताता हूँ कितना क्या रिजल्ट आया है। जैसे कि आप देख सकते हो कि कल का शायद अगर आपको याद हो, मुझे याद नहीं है, लेकिन कल का जितना था आज आया 48 वर्ड्स पर मिनट। थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट है बट ज़्यादा नहीं है मैं कहूँगा। बट एक ही दिन तो हुआ है, अभी एक दिन में इतनी इम्प्रूवमेंट है, बेटर कर रहा है तो ठीक है ना। तो यार देखो डे 2 तो हो गया। अब आज मैं प्रैक्टिस करूंगा 10-15 मिनट और कल मैं डे 3 करूंगा। देखते हैं कल क्या रिजल्ट आएगा। तो डे 3 पे चलते हैं। यार मुझे 80 WPM पे आना है, मतलब कि 1 मिनट में 80 वर्ड्स, यानी डबल करनी है मुझे अपनी स्पीड। क्या लगता है कर पाऊंगा मैं? मुझे डर लग रहा है हो भी पाएगा या नहीं। बने रहो, देखते हैं 7वें दिन में क्या होता है। तो यार हम लोग आ चुके हैं डे 3 में। तो यार हम लोग अपने डे 3 के टेस्ट का देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। बट यार डे 3 का बताने से पहले मैंने ना अभी इन 2 दिनों में कुछ ऐसी चीज़ एक्सपीरियंस की है, एक अजीब सी चीज़ एक्सपीरियंस की है अपने हाथों में। वो चीज़ मुझे बतानी है बट मैं सोच रहा हूँ वो अभी नहीं, वो मैं आपको डे 7 के लास्ट में बताऊँगा क्या चीज़ मैंने एक्सपीरियंस किया। बहुत अलग चीज़ है हाथों में। बट चलो अपन डे 3 का रिजल्ट देखते हैं क्या आता है। मैं आपके सामने करता हूँ और बताता हूँ क्या रिजल्ट आया आज के दिन। तो यार गाइस हमारा ना 49 वर्ड्स पर मिनट आया। ठीक है, एंड कल से शायद बेहतर है। और आई थिंक आपको दिख रहा हो तो पता नहीं, दिख रहा हो तो ठीक है। इधर पर ना मैं थोड़ा छत पे हूँ ना तो हाथ भी ठंडे हुए हैं, पर ठीक है कल से बेहतर आया। और मेरा तो ये टारगेट है कि 80 हो जाएगा 7वें दिन तक, बट देखते हैं। और जो एक्सपीरियंस है ना वो मैं डे 7 के एंड में बताऊँगा। तो अपन कल डे 4 में मिलते हैं, ठीक है। सो गाइस हम लोग अपने डे 4 में आ चुके हैं और आज देखते हैं कि आज क्या रिजल्ट आता है, क्या मेरी स्पीड रहती है। कल मेरी लगभग 48 वर्ड्स पर मिनट थी, बट आज देखते हैं आज क्या होता है। तो यार एक बैड न्यूज़ है,
अभी मेरा आया है 44 वर्ड्स पर मिनट, ये अगर दिख रहा हो तो हम लोग चाहते थे कि यार बढ़े, लेकिन कम हो चुका है। बट लेट्स सी कल क्या होता है। मेरे पास अब 3 दिन बचे हैं, कल बताता हूँ कल क्या होता है। बाय। सो यार हम लोग डे 5 में आ तो चुके हैं, बट फिर से एक और बैड न्यूज़ है साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। कि आज मुझे कहीं जाना पड़ गया था कुछ काम से मामा के यहाँ एंड ऑल, तो उधर पर मैं बिल्कुल भी प्रैक्टिस नहीं कर पाया। तो कल हमारा 44 आया था, उससे पहले 48 आया था, तो अभी उसी रेंज में मेरे ख्याल से रहने वाला है इस बार भी। एंड कल कम आया तो उससे तो मैं और ज़्यादा डिमोटिवेट हो गया था कि क्या करूँ मैं। कम आ गया, थोड़ा सा ना अजीब सा लगने लगा था कि यार मैं 4 दिन हो गए और अभी तक स्पीड ही नहीं बढ़ी। 40 से स्टार्ट किया था, 42 से स्टार्ट किया था और अभी भी इतना ही है। सो लेट्स सी, इस बार टेस्ट लेके देखते हैं क्या आता है रिजल्ट, मैं आपको बताता हूँ। और क्या करने वाले हैं स्पीड डबल करने के लिए वो भी पता चल जाएगा। अब आई थिंक देखिएगा आप। सो जैसे कि 45 वर्ड्स पर मिनट ही आया है, मुझे पता था इतना ही आने वाला है। बट टेंशन की कोई बात नहीं है। अब मुझे ना अपना असली अस्त्र निकालना होगा, मेरा शक्तिमान बॉर्नवीटा जूस। अब मुझे वही पीना होगा और उससे मुझे लगता है कि प्रोडक्टिविटी मेरी बढ़ जाएगी। और जो टाइटल पे मैंने लिखा है ना, वो करने के लिए अब चाहे मुझे 12 घंटे भी टाइपिंग की प्रैक्टिस क्यों ना करनी पड़े, मैं करके जरूर रहूंगा। और डे 6 में मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, क्या तगड़ा रिजल्ट आने वाला है। मुझे अभी से ही एक पॉजिटिव फीलिंग आ रही है क्योंकि जूस आ रहा है। डिस्क्लेमर, कोई ऐसा जूस नहीं है, अपन मेहनत से करेंगे, मेहनत से अपनी स्पीड डबल करेंगे टाइपिंग की। ओके, मिलते हैं डे 6 में। अगर जो मैंने कहा वो मैं मेहनत करूंगा तो मैं टाइम लैप्स अभी लगा दूंगा और टाइम लैप्स देखते हैं कि कितने देर तक मैंने मेहनत की टाइपिंग की। ज़्यादा ख़राब रिजल्ट आने के चक्कर में आज मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। और इधर पर आप देख सकते हो डेली गोल 30 मिनट पे अपना 100% होता है और अभी तक मैं 254% यानी लगभग 75 मिनट से टाइपिंग कर रहा हूँ। Keybr.com ये अपनी वो वेबसाइट है और जान लगा देंगे, लेकिन डबल तो करके रहेंगे स्पीड। इस पे इतनी प्रैक्टिस कर ली कि ये एरर दिखाने लगा डाटा बेस कम पड़ गया, 400 450% हो गई थी लगभग। सो यार हमारा डे 6 में आपका वेलकम है। बहुत सारी मेहनत तैयारी करने के बाद, प्रैक्टिस करने के बाद आज मैं फाइनली अब डे 6 का अपना टेस्ट देता हूँ, देखता हूँ क्या रिजल्ट आता है। बट यार टेस्ट देने से पहले मैं आपको ना अपना एक्सपीरियंस बताना चाहता था, जो मैं स्टार्टिंग में कह रहा था, जिसकी बात मैं कर रहा था। मैंने सोचा कि यार डे 7 पे क्यों छोड़ें, उसे आज ही बता देता हूँ। तो यार वो ये एक्सपीरियंस है कि जब मैं यार प्रैक्टिस कर रहा हूँ रोज, उसकी 15-20 मिनट आधे घंटे प्रैक्टिस में कर रहा हूँ, तो अब ने यार हाथों में एक अलग तरह की फुर्ती सी आ गई है, मतलब काम करने की, कीबोर्ड पे टाइपिंग करने की। आज से 10 दिन पहले मैं ऐसे टाइपिंग करता था, धीरे धीरे देखता था कीबोर्ड में, अच्छा इधर पर की है और उधर पर फिर कंप्यूटर में देखता था, तो ऐसे धीरे धीरे टाइपिंग होती थी। लेकिन आज के डेट में देखने ही नहीं पड़ता कीबोर्ड वगैरह को, और वो सिर्फ लैपटॉप की स्क्रीन पे देखते देखते पूरा टाइपिंग वगैरह होने लगती है एकदम तेजी से, जैसे कि यार अपन को बहुत ज्यादा पसंद है। तो सोचो सिर्फ 5 दिन की प्रैक्टिस में ही इतनी इंप्रूवमेंट आ गई। अगर यही प्रैक्टिस 50 दिन की हो जाए, अगर यही प्रैक्टिस 500 दिन की हो जाए, तो कहां पर पहुंच जाएंगे। इस 7 डे चैलेंज में मैं अपनी स्पीड डबल करूं ना करूं वो मैटर नहीं करता, बट मैं इस वीडियो के थ्रू मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि कोई भी स्किल जिस पे आप काम करो, हर रोज काम करो, चाहे थोड़ा सा काम करो, बट हर रोज करो, तो उसमें इंप्रूवमेंट आती जरूर है। विद दिस ज्यादा अपन लोग मोटिवेशन वगैरह नहीं करेंगे, टेस्ट के ऊपर चलते हैं, देखते हैं आज क्या रिजल्ट आता है। आर यू रेडी? चलो शुरू करते हैं। तो कैमरे को थोड़ा शिफ्ट करके आपको भी रिजल्ट वगैरह दिखा दूं कैसा क्या आने वाला है, ठीक है? चलो करते हैं। वाह
57 वर्ड्स पर मिनट, यानी हमारी मेहनत रंग लेके आई है। जितनी मैंने प्रैक्टिस की है तो इम्प्रूवमेंट उसमें आ गई है। 57 वर्ड्स पर मिनट मैं दिखाता हूँ आपको, मैं आपको दिखाता हूँ स्क्रीन पे, आपको आई थिंक दिख रहा होगा 57 वर्ड्स पर मिनट। तो यार मजे आ गए। अब यार हमारा डे 6 तो हो गया है, लेकिन अब आते हैं हम अपने आखिरी दिन पे, आखिरी पड़ाव पे, आखिरी प्रैक्टिस पे जो हम कर सकते हैं इस चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए। और कल देखते हैं कि क्या हमारा वो चैलेंज कंप्लीट होगा या नहीं। तो चलो थोड़ा एक्शन मोड में आ जाते हैं, अब काम ज्यादा करना है। तो आ गए हम लोग डे 7 में। वैसे इस ट्रांजिशन के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ी मुझे, और आज आखिरी पड़ाव है जिस पे अपन देखेंगे कि हमारा क्या रिजल्ट आता है। और जंग में जाने से पहले अपने आप को तैयार कर लेते हैं हम। तो जंग के लिए हम लोग तैयार हैं और देखते हैं कि आज कौन जीतता है। चलो हम अपने टेस्ट को स्टार्ट करते हैं और आप भी देखते रहो, जिससे आपको भी पता चले कि ये चैलेंज पूरा होगा या नहीं होगा, क्योंकि मुझे नहीं पता क्या रिजल्ट आने वाला है। तो अब देखते हैं। तो हो गया है टेस्ट। जानना चाहोगे क्या आया रिजल्ट? मैं थोड़ा सैड हूँ अपने रिजल्ट से, बट चलो देखो आप। 63 वर्ड्स पर मिनट, यानी हमारा जो चैलेंज हमने लिया था वो पूरा नहीं हो पाया। बट देखो मैं भी थोड़ा सा सैड हूँ, बट इसका ये मतलब नहीं है कि हम हारे हैं, क्योंकि इस चैलेंज की वजह से मेरी ना एक आदत लग गई और वो है टाइपिंग की, जिससे कि मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकती है इन फ्यूचर। मुझे एग्जैक्टली तो नहीं पता कि ये टाइपिंग की स्किल, जो स्पीड टाइपिंग होती है, ये मुझे कहाँ काम आएगी फ्यूचर में, बट मेरे अंदर एक स्किल आ गई, ठीक है। और ये जो चैलेंज है वो मैंने फर्स्ट टाइम किया, तो इस चैलेंज में मुझे काफ़ी ज़्यादा मजा आया, वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मजा आया। आई होप आप देख रहे होगे तो आपको भी अच्छा लगा होगा, मजे आए होंगे। और अभी तक आप देख रहे हो ना, तो आपके लिए एक सरप्राइज है, आपके लिए एक बोनस है, आपके लिए एक बढ़िया चीज है। जैसे मैंने 2 वेबसाइट बताई थी टाइपिंग अपनी इंक्रीज करने के लिए। पहली थी 10fastfinger.com, जो कि टेस्ट अपन ले सकते हैं, बढ़िया चीज है, उससे स्पीड अपनी तेज हो सकती है। दूसरी थी keybr.com, जो कि हमारी वीकनेस को ट्रिगर करती है, और जो भी हमारी कीबोर्ड में वीकनेस वगैरह है ना, वो अपनी दूर हो जाती है, उससे हमारी बहुत तगड़ी प्रैक्टिस होती है। और अब एक बोनस वेबसाइट आपके लिए जिनको गेम खेलना पसंद है। आपने ये वीडियो एंड तक देखी है तो आपके लिए एक बोनस तो बनता है। तो तीसरी जो वेबसाइट है उसका नाम है zty.pe, इधर पर आपको लिखा हुआ आ जाएगा। ये एक गेम है जिसमें आपको वर्ड वगैरह टाइप करने पड़ते हैं, वो यूएफओ उड़ा देती है उस चीज को। तो ये काफी मजेदार गेम है, आप खेल सकते हो, और इससे भी आपकी स्पीड और ज्यादा इंक्रीज होगी, क्योंकि ये बिल्कुल भी बोरिंग नहीं रहेगा, आपको मजे भी आएंगे टाइप इंक्रीज करने में। और आप वीडियो एंड तक देख रहे हो, इसलिए मैं आपके लिए बोनस रखा था, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, देखो मैंने पहली बार ऐसा कुछ ट्राई किया, अगर आपको अच्छा लगा हो तो बताओ, मैं आगे कुछ और चैलेंजेस वगैरह लूंगा, ट्राई करूंगा। एंड आई डोंट नो कैसी रही ये वीडियो, वो आप मुझे बताना कमेंट में। और ये जो प्रैक्टिस है ना, ये चैलेंज ये अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी 80 तो मैं करके रहूंगा चाहे कुछ हो जाए। तो जब भी मेरा हो जाएगा 4 दिन बाद, 5 दिन बाद 80 स्पीड हो जाएगी मेरी, तो मैं अपने कम्युनिटी पोस्ट में, यूट्यूब पे कम्युनिटी पोस्ट में उसे अपलोड कर दूंगा स्क्रीनशॉट के साथ। तो वो देखने के लिए आप चैनल को ना सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, जिससे आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। और ये वीडियो अगर अच्छी लगी है, मजे आए हो, तो आप ना शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों को, फैमिली मेंबर्स के साथ, जिससे कि उन्हें भी इंस्पिरेशन मिले, वो भी सीखे नई नई चीजें, और उन्हें भी थोड़ा ह्यूमर मिले, मजे आए। विद दिस इस वीडियो को एंड करता हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई सेल्फ आयुष सोमराज। मिलता हूँ आपसे एक अगली वीडियो में। टिल द टाइम टेक केयर, टाटा, बाय बाय।